सूची में क्रम संख्या 14 पर अपने नाम के सामने उल्लिखित दस्तावेज सभा पटल पर रखता हूँ। थैंक यू। नाउ जीरो अवर। हाँ मेनू गोपाल जी। यस थैंक यू मैडम वेरी मच फॉर रेसिंग मी दिस इश्यू ऑफ मैडम थैंक यू वेरी मच फॉर Madam, thank you very much for giving me an opportunity to raise this issue of LPG subsidy, madam. Madam, it is a serious issue affecting the common man of India, common people of India. Madam, yesterday government has announced that the subsidy, the doubled the quantum of the monthly increasing the domestic LPG cylinder price to ₹4. Actually, madam, and the decision is that they are going to stop the subsidy on March onwards. That is what the government is saying. Madam, who will be the persons affecting these things? Only common people, especially women folk in our country. Madam, actually what happened, since June, state and fuel retailers have started raising the price of refills by ₹4 every month. Yes. Until then, retailers had been raising the price by ₹2 every month since July 2016 order from the oil ministry. Yes. In May, the ministry ordered retailers to double the quantum of monthly increase to ₹4 to speed up elimination of the subsidy. Yes. Madam, the scenario is that international market, crude oil price has come down drastically. What justification has the government for doing these things? Therefore, it is actually against the common people. Sir, government should withdraw it immediately. Madam, government should withdraw it. What is this happening? Madam, I am sorry. Madam, the prices of subsidized cooking gas cylinder will be increased by ₹4 every month, and all subsidies will be eliminated by March 2018. Okay. Madam, since May 2017, oil companies have raised gas rates twice, the highest being ₹32 per cylinder, which is the highest since last 6 years. Already the impact of GST had caused such a hike. It is to be noted that there are 18.11 crore people consuming subsidized LPG, and out of which 2.5 crore poor women who are given free gas connections under the Pradhan Mantri Ujjal Yojana. That was appreciated. But what will be also their fate at a time? Gradually, the abolition of the total subsidy will cost tremendously, causing difficulties to the common people of the country. And we protest this initiative of the government, which is anti-welfare, and therefore should be immediately withdrawn. This decision we are making before the house. No, सभी को नहीं देंगी. नहीं, I'm sorry. हो गया, अब प्रतिनिधित्व कर रही है सब महिलाओं का. यस मैडम, इट इज वेरी क्रूअल. द गैस सिलेंडर, वन गैस सिलेंडर मंथली इंक्रीसिंग ₹4 एंड देन इट विल गो टू अप टू 600. हाउ कैन ए पुअर फैमिली अफोर्ड दिस? मैडम प्लीज विथड्रॉ दिस डिसीजन. प्लीज कंपेल द गवर्नमेंट टू विथड्रॉ दिस डिसीजन. मैडम N.K. Premchandran. No, but so madam, the point which I would like to highlight is, this order was direction to the oil companies were given on 30th March 2017. After that, on 1st July, ₹32 has been increased for the LPG gas. Yes. My point is, the government is lacking transparency. Yes. Why the government has come to the public domain that a subsidy which has been enjoyed by the people during the last so many decades have been taken away by the government but not been brought to the public domain? That is the main case to be considered. So madam, and also I would like to say, now 4017 was the price of the LPG gas cylinder at the time of 2016 June. Now it has come to 477. So my point is, number one, this government
He is imposing burden upon the people, withdrawing the entire subsidy without informing the people of this country. So I need and I urge upon the government to withdraw the order with immediate effect. That is my submission. Thank you very much, ma'am. श्री मोहन भाई कुंडरिया जी, नहीं नहीं ऐसा नहीं होता है. नो, आई विल नॉट कंपेल देम. थैंक यू. मोहन भाई कुंडरिया जी. यस मैडम, सामने. यस, अध्यक्ष महोदय, मैं आपका ध्यान सवरा क्षेत्र के राजकोट सोमनाथ मार्ग की ओर दिलाना चाहता हूँ. राष्ट्रीय राजमार्ग पर राजकोट से सापर इंडस्ट्रियल एरिया, तो हर दिन बड़े वाहनों के आवागमन के कारण से वहाँ घंटों तक जामा लगता है. सौराष्ट्र की जनता की लंबी मांग है कि राजकोट से तक आप सब लोग समझिए. नहीं, पहले अपने सीट पे जाइए, बात समझिए. दिस इज जीरो आवर. मैंने जीरो आवर में आपकी तकलीफ समझ के करीब करीब कोशिश की आप सबको बोलने की, मगर जीरो आवर में आई कांट कंपेल मिनिस्टर टू आंसर. ये नहीं होता. अब ये ठीक नहीं है, आपका व्यवहार ठीक नहीं है कुंडरिया जी. आदरणीय अध्यक्ष महोदय, मैं आपका ध्यान सौराष्ट्र क्षेत्र के राजकोट सोमनाथ फोरलेन राष्ट्रीय राजमार्ग की ओर दिलाना चाहता हूँ. ये राष्ट्रीय राजमार्ग पर राजकोट से सापर इंडस्ट्रियल एरिया तक हर दिन बड़े वाहनों के आवागमन के कारण से वहाँ घंटों तक जामा लगता है. ये सौराष्ट्र के जनता की लंबित मांग है कि राजकोट से सापर इंडस्ट्रियल एरिया तक मौजूदा फोरलेन राष्ट्रीय राजमार्ग को छह लेन के रूपांतर किया जाए और साथ में उसी राजमार्ग पर गोंडल रोड चौकड़ी स्थित कृष्ण पार्क सर्कल पर और ब्रिज बनाने जाए ताकि मानव रक्षित न हो और जन हित का रक्षण हो. आपसे अनुरोध है कि इस मामले पर डीजी और ध्यान देके संसदीय अधिकारियों समुचित निर्देश के ताकि जनहित की समस्या को जल्द से जल्द समाधान हो. श्री जनार्दन मिश्रा. मध्य प्रदेश के विंध्य के इलाके में और उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड महाकौशल के पूरे इलाके में किसान अपने पशुओं को, अलाभकारी पशुओं को छोड़ देते हैं, जिससे एक एक गांव में 203 से पशु आवारा चल रहे हैं. खेती नष्ट हो रही है, किसानों ने खेत बोना छोड़ दिया है, ऐसी और पूरी फसल नष्ट हो रही है महोदय. इसलिए मेरा आपसे माध्यम से सरकार से अनुरोध है कि या तो पालतू पशुओं की टैगिंग की जाए जिससे उनकी पहचान सुनिश्चित हो सके, दूसरा ये आवारा पशु जो फसल का नुकसान कर रहे हैं उसको फसल बीमा के अंतर्गत इसको भी लाया जाए जिससे किसानों को लाभ मिल सके फसल बीमा का, और तीसरा अगर ऐसा संभव न हो तो गांव-गांव में या कि दो गांव दस गांव में गो अभयारण्य स्थापित किया जाए जिससे किसानों की फसल नष्ट होने से बच सके और पशुओं का संरक्षण हो सके. धन्यवाद महोदय. रविंद्र कुमार पांडे. रविंद्र कुमार, ये सहयोगी को मान सकते हो. रविंद्र कुमार, मैं आपके माध्यम से झारखंड प्रदेश में धनबाद जिला के अंतर्गत भारतीय खनी विद्यापीठ ISM जो अभी IIT के रूप में परिवर्तित किया गया है, यहाँ पर वर्तमान में जो डायरेक्टर हैं उनका 5 साल पूर्व हो गया और 10 महीना एडिशनल वो बने हुए हैं, और वहाँ के लोग हमसे संपर्क किए कि यहाँ पर बहुत सी अनियमितताएँ हुई हैं, डायरेक्टर अपने फ़ायदा के लिए अपने हिसाब से वहाँ के कर्मचारियों का शोषण, वहाँ के पदाधिकारियों का शोषण, कर्मचारी शिष्टों की जिस तरह से शोषण कर रहे हैं उसके हिसाब से अविलंब मैं भारत सरकार से मांग करता हूँ कि वहाँ पर नियुक्ति का इंटरव्यू कॉल करवाया जाए ताकि जो सक्षम व्यक्ति हैं वो डायरेक्टर के रूप में पदस्थापित हो सकें. यही आपसे निवेदन है. बहुत बहुत धन्यवाद. लल्लू सिंह जी. महोदया, मैं आपके माध्यम से सदन का ध्यान देश में जीवन रक्षक और जरूरी दवाइयों जैसे कैंसर, डायबिटीज, अल्जीमेरिया के मूल्यों में निरंतर हो रही वृद्धि की ओर दिलाना चाहता हूँ. सरकार के
प्रयासों के बावजूद आज भी दवाओं के मूल्य में निरंतर वृद्धि हो रही है। दवाओं के थोक मूल्यों और खुदरा बिक्री मूल्यों में भारी अंतर है। सरकार द्वारा पिछले कुछ समय में काफ़ी दवाइयों को जीवन रक्षक सूची में लाया गया था, परंतु आज भी उनके मूल्य इतने अधिक हैं कि एक आम आदमी की पहुंच से बाहर है। सरकार द्वारा बाईपास सर्जरी में इस्तेमाल होने वाले स्टेंट के मूल्य में भारी कमी करके उसको 8,000 रुपया तक लाया गया था, लेकिन आज भी किसी अस्पताल में इस मूल्य पर स्टेंट नहीं लग रहा है। मरीज से बहुत अधिक मूल्य वसूला जा रहा है। इस प्रकार से अन्य दवाओं की भी स्थिति है। सरकार ने जिन दवाओं के मूल्यों में कमी की है वो बाजार में कम मूल्य पर मिल सके, इसके लिए सरकार को निगरानी व्यवस्था करनी चाहिए। माननीय प्रधानमंत्री जी ने जगह जगह पर जन औषधि केंद्र खोलने का जो निर्देश दिया था, यह सरकार का बहुत अच्छा कदम है। इन केंद्रों पर सस्ती दवाइयां मिल रही हैं, इससे गरीब लोगों को बहुत लाभ मिल रहा है, किंतु इनकी संख्या बहुत कम है। इनको और तेजी से बढ़ावा दिए जाने की आवश्यकता है। अतः आपके माध्यम से मेरा सरकार से अनुरोध है कि जहां देश के गरीब लोगों की दवाइयां तक पहुंच बनाने के लिए इनके मूल्यों में और कमी लाने हेतु आवश्यक कदम उठाएं तथा इसके लिए एक सख्त निगरानी तंत्र बनाए और देश में जेनेरिक जन औषधि केंद्र अधिक से अधिक संख्या में खोए। मेरा क्षेत्र जहां बाड़मेर के अंदर ऑयल निकलता है, हिंदुस्तान का पूरे का 30% निकलता है, वहां 4-5 साल से चोरी हो रही है और चोरी हो रही है। उसके लिए मैंने अब वसुंधरा जी से कहा, धन्यवाद देता हूँ, मैं धर्मेंद्र प्रधान जी को धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने इंक्वायरी कराई और वहाँ पकड़े गए। परंतु आज जो इंक्वायरी चल रही है उसके अंदर जो केंद्र के बड़े अफसर हैं उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं हो रही है और वहाँ पर जो ट्रांसपोर्टर है उनके खिलाफ नहीं हो रही है, यहाँ तक कि पुलिस मिली हुई है। मैंने वहाँ और SOG भेजा है, नहीं SOG वहाँ केंद्र के वहाँ मेहमान बने हुए हैं। इसलिए मैडम मैं आपसे कहना चाहता हूँ इसकी जो है उसकी पूरी इंक्वायरी होनी चाहिए। जैसे मनोज अग्रवाल है, ये मीना पद्धता है, अच्छा सॉरी मनीम, तो मैं ये राष्ट्रीय करोड़ राष्ट्रीय संपदा है, मैं प्रधानमंत्री जी से आज यहाँ नहीं है उनसे रिक्वेस्ट करूँगा, प्रधान से कहूँगा आपके इसका इंटरवेंशन होना चाहिए और वहाँ ठीक नहीं है, CBI की इंक्वायरी की मांग करता हूँ। इसके लिए मेरे मानना चाहिए श्री सुशील कुमार सिंह। धन्यवाद अध्यक्ष महोदया। मैं आपके माध्यम से भारतीय रेल में खान पान की जो सेवा है उसमें जो कमियां अभी हाल में उजागर हुई हैं, हमारे प्रधानमंत्री जी और रेल मंत्री जी दोनों की सोच है, दोनों की चाहत है कि रेलवे में खान पान की व्यवस्था अच्छी हो, लोगों को गुणवत्तापूर्ण भोजन परोसा जाए। अभी रेलवे और स्कैक दोनों ने संयुक्त रूप से जांच की जिसमें बहुत तरह की कमियां पाई गई। जो भोजन था वो उसमें कीड़े मकोड़े और उनकी गुणवत्ता ऐसी नहीं थी। मैं आपके माध्यम से कहना चाहता हूं कि कई ऐसी बड़ी कंपनियां हैं जिन्होंने एक ही परिवार में जिनका पता एक है और 6-6 लाइसेंस कैटरिंग के उन्होंने ले रखे हैं और रेलवे में ठेका ले रखा है। पानी जो निर्धारित मूल्य है और जो रेल नीर और कुछ जो ऐसे मानक वाले जो पानी परोसा जाना था सप्लाई करनी थी उनके जगह पर वो लोग दूसरे ब्रांड का पानी ये रेलवे के पैसेंजर्स को दे रहे थे, उस पकड़ा गया, CBI की जांच चल रही है। फिर भी ऐसे बड़े बड़े कई ये उन्होंने नाम बदल कर ठेका ले रखा है। मैं कहना ये चाहता हूँ कि पहले जब सरकारी व्यवस्था थी तो ऐसी कमी नहीं होती थी, अब जब निजी लोगों को ये दे दिया गया है काम तो ऐसी कमियाँ और ऐसी गुणवत्ता में कमी रोज सामने आ रही है, जबकि हमारे सरकार की मंशा ऐसी नहीं। मैं मांग जो इतना लंबा भाषण थोड़ी देते, बस खत्म कर रहा हूँ। मैं चाहता हूँ कि इस पे सख्ती हो और गुणवत्ता की पैसेंजर्स को गुणवत्तापूर्ण और सस्ता खाना रेलवे में मिल सके। धन्यवाद। कुलमणि सामल। रेस्पेक्ट ऑनरेबल स्पीकर मैडम, थैंक यू वेरी मच फॉर गिविंग मैन अपॉर्चुनिटी टू रेज एन इम्पोर्टेंट इश्यू ऑफ माय पार्लियामेंटरी कंसर्न जगत सिंहपुर ओडिशा। मैडम, आई वुड लाइक टू ड्रॉ योर काइंड अटेंशन टू द मिनिस्टर ऑफ पेट्रोलियम एंड नेचुरल गैस। पारादीप पोर्ट इज बींग सिचुएटेड in my parliamentary constituency. Many people have lost their landed property, home,
river and forest. Some people who were engaged before 10 to 15 years back in the different facts, they have already been engaged in 5-6 years here at Paradip Port in the IOCL. Yes. And they have not yet been regularized. Mm. But the matter is, regret that many people are now being posted newly in some creation of posts, whereas those people who were working previously, they have been diverted. So I request you to the Minister Petroleum and Natural Gas, at least those people who have lost everything, landless, jobless, and homeless, they should be given preferences to be regularized in further. Thank you, Madam. Sri Chandra Prakash Joshi. Chandra Prakash Joshi is not there. Jitendra Chaudhary. Thank you, Madam. See, Madam Joshi is there. Yes, so what are you doing? The 10 Autonomous District Councils. 1 minute, please. He is yep. there. धन्यवाद अध्यक्ष महोदय. अच्छा मैंने चंद्र प्रकाश बोला इसलिए समझ सीपी जोशी मैं आपके माध्यम से भारत सरकार का और रेल मंत्री जी का आभार प्रकट करना चाहता हूं. उन्होंने राजस्थान और स्पेशली मेवाड़ में रेलवे के क्षेत्र में बहुत बड़े काम किए, चाहे न्यू लाइन हो, ब्रॉडगेज हो, चाहे नई ट्रेन चलाना हो. मैं आपके माध्यम से माननीय रेल मंत्री जी से और सरकार से आग्रह करना चाहता हूँ कि बड़ी साड़ी से नीमच जो आज़ादी से पहले से लोग मांग कर रहे थे, लगभग 70 वर्षों बाद उनको गेज कन्वर्जन का काम, ब्रॉडगेज का काम शुरू हुआ है. और उसी सेक्शन में एक बटेवर एक ऐसा स्टेशन बन सकता है जहां नेशनल हाईवे 76 हो, चाहे न्याय एयरपोर्ट हो, चाहे वहां हॉस्पिटल है, वहां नए कृषि विज्ञान केंद्र भी आने वाला है और कई बड़े बड़े क्षेत्र आसपास, बड़े कस्बे उसके नज़दीक हैं. तो उस रेलवे स्टेशन पर एक नया स्टॉपेज बनाया जाए तो क्षेत्र का, चूंकि टूरिस्ट की दृष्टि से भी और एयरपोर्ट भी नजदीक है, तो उस आसपास के क्षेत्र को उसको लाभ मिलेगा. तो बटेवर में एक नया रेलवे स्टेशन का स्टॉपेज रखा जाए, बस स्टॉपेज बनाया जाए, यही मेरी आपके माध्यम से सरकार से. थैंक यू मैडम. मैडम, द 10 ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल इन नॉर्थ ईस्ट इन द स्टेट ऑफ आसाम, मेघालय, मिजोरम एंड त्रिपुरा क्रिएटेड अंडर द 6th शेड्यूल प्रोविजन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इज नीडेड टू बी thoroughly revisited. An amendment of the constitution is required to fulfill the political, social, cultural and economic aspirations of the tribal people in the region and for the overall development of the region in general. Madam, the provision of 6th schedule was conceived during the first instance of the framing of the constitution in the early 50s. But after the 7 decades already elapsed, if we see that nothing, that tangible development of those section of people has taken place. Yes. So that's why there are still the aspiration to meet the aspiration that the cultural development, linguistic development, yes, and yes. all economic other thing okay. has to be looked after. That's why, madam, I like to appeal the government yes. that henceforth the 6th schedule provision may be amended and provision for the allocation of fund directly yes, yes. Fund to the Autonomous District Council be made and special attention to develop the language and culture of the communities, those who are inhabiting in those council areas yes. and special projects particularly yes, for sir. The Harish employment Chandra Chauhan. It should be formulated by the government that the people they feel really in the that their aspects are धन्यवाद सभापति महोदय. आपने मुझे बहुत ही महत्वपूर्ण किसानों के बारे में शून्यकाल में प्रश्न उपस्थित करने की अनुमति दी, इसलिए मैं आपका बहुत ही आभारी हूं. आपके माध्यम से सरकार से अनुरोध है कि मेरे संसदीय क्षेत्र जिंदौरी में अच्छी क्वालिटी का अंगूर, गुलाब फूल और अलग अलग किस्म की सब्जियां का उत्पादन काफ़ी मात्रा में होता है. मेरे क्षेत्र के अधिकांश किसानों को अंगूर की खेती से उनके परिवार का जीवन बसर हो रहा है. जलवायु में परिवर्तन से अंगूर की खेती पर बुरा असर पड़ रहा है. कुछ किसानों ने पॉली हाउस फार्मिंग तकनीकी ढंग से अंगूर और गुलाब फूल खेती कर रहे हैं. इससे अंगूर और गुलाब फूल को खराब होने से बचाया जा सकता है. ये अंगूर का उत्पादन और रोज का उत्पादन बढ़ाया जा सकता है, किंतु कई किसान वित्तीय अभाव के कारण
पॉलीहाउस फार्मिंग तकनीकी का उपयोग करने में असमर्थ है। इस संबंध में केंद्र सरकार द्वारा गरीब किसानों की आर्थिक मदद दिए जाने की आवश्यकता महसूस की जा रही है। सभापति महोदया, मेरे डिंडोरी क्षेत्र में डिंडोरी तहसील में एक जानूरी और अंबेकर के दो गांव है, वहां अकेले महाराष्ट्र से सबसे ज्यादा पॉलीहाउस है। रोज का कम से कम 60 हेक्टेयर में वहां किसानों ने गुलाब खेती की है, मगर वो बिल्कुल घाटे में है। इसलिए मैं आपके माध्यम से सरकार को विनती करना चाहता हूँ कि जहाँ जहाँ पॉली हाउस की खेती मेरे क्षेत्र में किसानों ने अंगूर की खेती हो, गुलाब पुष्प की खेती हो या सब्जियों की खेती हो, तो पॉली हाउस फार्मिंग तकनीक का उपयोग करने के लिए केंद्र सरकार ने उन सब किसानों को आर्थिक मदद देने की जरूरत है। धन्यवाद। श्री वरुण गांधी। मैडम, अ फ्यू वीक्स अगो इन द नेशनल कैपिटल अ फार्मर फ्रॉम तमिलनाडु ट्राई टू कमिट सुसाइड। अ फ्यू वीक्स बिफोर दैट groups of farmers from that state to demonstrate their own suffering held skulls of farmers that bhaiya ya main bol dun ya aap bol dein please kya hai baitho aap boliye na kya ho gaya I have allowed you did not say see here and there you can talk to chair only madam yes a few weeks before that yes groups of farmers held skulls of farmers who had committed suicide in that same state to show their misery. On the 19th of July, the State Assembly of Tamil Nadu accorded to itself a pay rise of 200%. Without imputing any motive to this, it sent a broad message of insensitivity, ma'am. Madam, in the first cabinet meeting of Pandit Jawaharlal Nehru in 1952 after winning the election, the cabinet took a unanimous decision to not avail of their salaries for 3 months in light of the economic sufferings of the people at the time. We had members of the Constituent Assembly like Shri Bishwanath Das from Odisha who chose to draw only 25 rupees a day as against 45 rupees which they were entitled to show their sensitivity to the period. V.I. Muni Swami Pillai in 1949 in the Madras Assembly imposed a voluntary cut of ₹5 per DM against in recognition of the suffering of the farmers and the Madras Assembly unanimously passed the motion. Madam, in the Parliament of the United Kingdom on which this is loosely based, there is a model of an independent authority, which is called the Review Body on Senior Salaries, which is a body consisting of non-parliament members and non-politicians, academics, jurists, social welfare activists, etc., which takes into account the recommendations of both the beneficiary, that is the members of parliament, and the public. It takes into account the affordability and the validity of these claims, and then rules and requests the government for such. Madam, such a mechanism does not exist in our country, yes. Sadly. Madam, arrogating to ourselves the authority to increase our own fiscal compensation is not in line with the moral foundations of our democracy. Gandhiji wrote, and I quote, yes, that in my opinion, the allowances should be exactly in consonance with the proportion of the services rendered to the nation. Madam, in the last decade, parliamentarians have increased or have requested, yes, and it has been sought, an increase of 400% in the increase of our own compensation. Have we really earned this massive increment, madam? I just want to make 3 points, ma'am. Yeah. One, 50% of the bills in the last 15 years of this parliament that have been passed, 50% of the bills have not been referred to serious parliamentary committee deliberation, which in fact, madam, means that the rush to pass bills shows a priority for politics and not policy. Because, ma'am, this house has been created itself to dissect, yep, analyze. Madam, just a minute more. Dissect, analyze, and deliberate, and then pass on policy making.
Madam, 41% of bills have been passed without discussion in the last 15 years. So what, Madam, there are those who say that MPs should be paid in line with the private sector. Madam, the private sector's only motive, or largely only motive, is self-interest and profit. We are committed to the ideals of our forefathers. We are committed to make this the India of our dreams. Ours is a service to the nation, ma'am. Madam, without taking up any issues of MPs' behavior, performance, nothing like that, taking cash for asking questions, cash votes, I don't want to refer to that. I just want to make one last point, madam, which is whether it is sitting for a low number of sittings, whether it is the constant chaos that we preside over. Please. Lastly, madam, I want to suggest that we create an external body, which could be a statutory body, which presides over our compensation package, or if we self-regulate, madam, we should empathetically do so. Okay, and looking at the condition of the country, forego any increase in compensation for the rest of this 16th Parliament. Thank you, madam. You want a statutory body, that's okay. Sri Dr. J. Jayavardhan, you can. J. Jayavardhan is there. Thank you, Honorable Speaker, madam. The introduction of a national eligibility come entrance test by the central government has nullified the policy initiatives taken by our state Tamil Nadu to achieve specific socio-economic objectives such as creating a level playing field between the urban and the rural students and increasing public health care in the rural areas. Mm. The NEET has placed the students from the state board syllabus at a greater disadvantage compared to the CBSE students, and more than 98% of the students studying in state are through state board syllabus. Madam, the Honorable Supreme Court had held that the conduct of an entrance examination does not fall within the purview of entry 66 in list 1 union list of the 7th schedule. Whereas, and it is to be noted that the state government's competence to enact legislation derives from the entry 25 of the list 3 concurrent list. Based on the legal advice received, the Tamil Nadu admission to MBBS and BDS courses Bill 2017 and the Tamil Nadu admission to postgraduate courses in Medical and Dentistry Bill 2017 were introduced and unanimously passed in the Tamil Nadu Legislative Assembly on 1st of February 2017. Honorable Governor of Tamil Nadu had reserved the bill for the assent of the President, Honorable President of India, under Article 254, Clause 2 of the Constitution of India on 18th of February 2017. With regards to the postgraduate medical and dental courses, has feared, despite the assurance from the Government of India, the High Court had ruled that the time-tested policy, Tamil Nadu policy, of reservation of postgraduate degree courses cannot be given, and the state would have to follow the MCA regulations on incentive marks and not the state pattern followed till last year, leading to agitation by the government doctors. I would like to mention that the lack of assent of the two bills passed by the Tamil Nadu Legislative Assembly was one of the main reasons that the state could not protect its existing policy of postgraduate admission. Hence, the final solution to the problem, I request the Government of India for the approval of the Tamil Nadu admission to MBBS and BDS courses Bill 2017 and the Tamil Nadu admission to postgraduate courses in Medical and Dentistry Bill 2017 may be accorded immediately and the presidential assent accorded to enable the state to continue its existing fair and transparent system of admission to government medical college and dental colleges in the state. Thank you, madam. Dr. Arun Kumar. Adhyaksh Mahoday, main Patna Jahanabad Gaya Dobhi Road jo rashtriya rajmarg hai iska kaam shuru hua hai. लेकिन यह अति महत्वपूर्ण सड़क है मैडम. इसमें खासकर बौद्धिस्ट टूरिस्ट जो बोधगया जाते हैं, और ये जो पुराना रोड है इसका कंजेशन काफ़ी है, तो इस रोड का निर्माण कार्य तेज़ी से चले, इसके लिए आपके माध्यम से मैं सरकार से अनुरोध करना चाहूँगा कि इसमें गति तेज हो, ताकि जो टूरिज्म का डेवलपमेंट इसके माध्यम से होना है और आम लोगों को जो लाभ होना है उससे. धन्यवाद. श्री गुरजीत सिंह. धन्यवाद स्पीकर साहब, तुसी पार्लियामेंट बोलने का मौका देता. मैं आप जी का तो ध्यान
मेरे हल्के अमृतसर के नाल सरहद के नाल लगते दरिया रावी दरिया वाल दौड़ना चाहना है क्योंकि 25 किलोमीटर के करीब दरिया जड़ा है वो अमृतसर पार्लीमेंट हल्के दे नाल लगता है और दूजी साइड ते पाकिस्तान है और जिन्ना भी समगलर समगलिंग करता है ये दरिया के रस्ते ते करता है और जिन्हें भी टैरिस्ट आए आ चाहे वह गुरदासपुर के राही आए पठानकोट ते अटैक होया वो भी इस दरिया के रस्ते आया। पाकिस्तान ने अपनी साइड से बहुत वड्डा किनारा बना दिता जिन्हों असी तुसी कहने पक्का बनाया है। जो भी दरिया च पानी आता है साडा किसान इस अपने हिंदुस्तान वाले एरिए दा उस दरिया के पानी के नाल बहुत वड्डा नुकसान उठाता है और उहदे करके उत्थों की आर्थिक हालात बहुत माड़ी आ। मेरी तुहाडे थ्रू सरकार तो मंग आ कि यह अजिहे दरिया जिहड़े हुंदे आ किसी देश का सरमाया हुंदे आ। अज दुनिया से कोई महंगा कर रहा वो कनाल व्यू रिवर व्यू और इस तरह पानी दी बॉडियां दे लागे लागे हुंदे आ और साडे को कुदरती चीज़ा ने। मेरी मंग आ कि दरिया के नाल पक्की तुसी बनाई जाए उहदे ते सड़क बनाई जाए ताकि एक तो पाकिस्तान के उत्ते निगाह रखी जा सकती है, दूसरा साडा अमृतसर जिहड़ा आ 1.5 लाख टूरिस्ट रोज़ उत्थे आउंदा आ वो टूरिस्ट भी उत्थे कुदरत दा आनंद लै सकदा आ। मेरी मंग है कि उहदे नाल वाटर बॉडियां बना के वो जगह डेरा बाबा नानक करतारपुर साहिब और बाबा बुड्ढा साहब जी की जगह है उत्थे इस इतिहासिक महत्ता रखते हुए और भूगोलिक स्थिति रखते हुए मुख क्योंकि पाकिस्तान ना बहुत वड्डी गल है सर, पाकिस्तान के नाल लगता है ये तुसी नू पक्की तुसी गुरदासपुर और अमृतसर जिले के नाल नाल लगती है उत्थे पक्की तुसी बना के ते सड़क बनाई जाए। श्री विद्युत बरन महतो मेरे संसदीय क्षेत्र जमशेदपुर टाटा नगर महत्वपूर्ण रेल लाइन का चालू किए जाने के को बहुत ही महत्वपूर्ण विषय आपके समक्ष रखना चाहता हूँ। मेरा संसदीय क्षेत्र तीनों राज्य का बॉर्डर इलाका में है, पश्चिम बंगाल और उड़ीसा का। एक चांडिल से पटमदा बांधवान होकर झाड़ग्राम जो तीन स्टेट को जोड़ेगा पश्चिम बंगाल और उड़ीसा को, वहीं दूसरा जो हमारे मांग है वो है चाकुलिया बहरागुड़ा होके बुढ़ामारा वो उड़ीसा को जोड़ेगा, ये काफ़ी पुराना मांग है। तीसरी जो मांग है ये हमारे टाटा नगर से बादाम पहाड़ होते हुए केवझर जो उड़ीसा को जोड़ेगा डबल लाइन होने का जरूरत है। ये तीनों रेल लाइन काफ़ी दिनों से पेंडिंग है। सभापति महोदय कई एक बार इस महत्वपूर्ण विषय को मैंने सदन में रख चुका हूँ लेकिन आपके माध्यम से माननीय मंत्री से मांग करना चाहता हूँ अति जनहित में ये तीनों रेल नए रेल लाइन को अविलंब इसको चालू किया जाए ताकि लोगों का आना जाना में और उद्योग चलाने में किसी तरह का कठिनाई हो। धन्यवाद। श्री कुंवर पुष्पेंद्र सिंह चांडेल। धन्यवाद उपाध्यक्ष महोदय। उपाध्यक्ष महोदय मैं एक बहुत महत्वपूर्ण विषय सदन के संज्ञान में लाना चाहता हूँ। हमारी दुनिया में नारी शक्ति का जितना सम्मान भारत में है उतना अन्यत्र किसी विकसित या विकासित देश में नहीं है। हमारी संस्कृति ने दुनिया को संदेश दिया है, हमारी संस्कृति से प्रभावित होकर अनेकों विकसित विचारधाराओं वाले देशों के की महिलाएं भी आज भारतीय नारी जैसा सम्मान पाने के लिए अपने देश की नागरिकता लेने के लिए उत्सुक हैं। हमारी संस्कृति का मानना है यत्र पूजयन्ते नारी तत्र रमन्ते देवता। उपाध्यक्ष महोदय प्रजातंत्र के इस मंदिर में हम लोग जब कोई भी बात यहाँ रखते हैं तो वो पूरे देश के संज्ञान में आती है और पूरी अपनी सरकार उसको संज्ञान में लेती है। मेरा विषय यह है कि हमारे प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो कार्यक्रम जो पूरे देश में चल रहा है वो बहुत तेज़ी से हमारी बेटियों का बड़ा मनोबल बढ़ा है। अभी बीच में लगातार जो भी है उस लोग प्रोत्साहित हो रहे हैं, चाहे उज्ज्वला की योजना हो, चाहे आवास हो, चाहे राशन कार्ड हो, अनेकों योजनाओं में बेटियों को बहुत सम्मान मिल रहा है। अभी प्रधानमंत्री जी का मैं एक दिन अभी जी टेलीविजन पे एक कार्यक्रम देख रहा था। कम टू द पॉइंट, कम टू योर डिमांड। बस एक मिनट लगेगा। उसमें जो अपनी महिलाओं की जो क्रिकेट टीम है बच्चियों की, वो क्रिकेट टीम जो खेल करके जब आई तो उनका एक कार्यक्रम था, उसमें एक बेटी ने बोला कि मुझे सबसे अच्छा तब लगा जब प्रधानमंत्री जी ने मुझे ट्वीट किया। मेरा आपके माध्यम से भारत सरकार से निवेदन है
जब हमारे प्रधानमंत्री जी बेटियों के लिए सब कुछ करना चाहते हैं तो माननीय वित्त मंत्री जी एक ऐसा प्रावधान कर दें कि जिस परिवार में केवल एक बेटी है या दो बेटियां हैं, मतलब बेटा नहीं है, उपाध्यक्ष महोदय मेरा केवल पॉइंट है, जहां पर केवल एक बेटी या दो बेटियां हैं, बेटे नहीं हैं, ऐसे उन परिवारों को उनके माता पिता को आयकर की जो धारा 80C है उसमें 1.5 लाख से बढ़ा करके उसको 2.5 लाख 3 लाख रुपए किया जाए। मैं आपके माध्यम से सदन से मांग करता हूं। राजेंद्र अग्रवाल, धन्यवाद। आदरणीय सभापति जी, जल का संकट सर्वविदित है, सब लोग इसको जानते हैं और इसका समग्र रूप से हल करने की चिंता हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व सरकार कर रही है। पर ड्रॉप मोर क्रॉप उसका एक जैसे हिस्सा है। 5 लाख तालाबों के पुनर्जीवित किए जाने की योजना भी सरकार ने ली है। इस संबंध में मेरा निवेदन यह है कि इन तालाबों का जो पुनर्जीवन करने का काम है वो मनरेगा के माध्यम से संभव नहीं है, जो मनरेगा की जो कर की शर्तें हैं। मेरठ जनपद के अंदर 101 तालाब पिछले वर्ष लिए गए, उसमें 2 करोड़ का प्रावधान किया गया, 1 करोड़ रुपये खर्च भी हो गए, परंतु तालाब का कुछ भी सफाई उसके अंदर हो नहीं पाई। मेरा निवेदन यह है कि जिस प्रकार का जल का संकट है उसमें मशीनों का उपयोग करके, बड़ी मशीनों का उपयोग करके युद्ध स्तर पर इन तालाबों को साफ किया जाए। मनरेगा क्या तो नियम बदले जाए, जो मैं समझता हूँ संभव नहीं है शायद, तो इस प्रकार का एक अभियान लेकर के पूरे देश में त्वरित तालाबों को साफ किया जाए ताकि जो धारण क्षमता है तालाबों की वो बढ़े और जल का स्तर जो निरंतर घटता चलाया जा रहा है वो सुधरे। मेरा आपके माध्यम से सरकार से यही निवेदन। धन्यवाद जी। श्री अंशुल वर्मा। मैं आपके माध्यम से उत्तर प्रदेश सरकार का एक विषय मामला आपके समक्ष प्रस्तुत पेश करना चाहता हूं। मेरे हरदोई सहित उत्तर प्रदेश में शिक्षा मित्रों का समायोजन माननीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा रद्द कर दिया गया है, जिससे लाखों लाख परिवार भुखमरी की कगार पर हैं और आत्महत्या करने को मजबूर हो रहे हैं। महोदय, जैसा कि संज्ञान में आया है, अब तक 18 शिक्षा मित्र अभी तक शहीद हो चुके हैं। महोदय, पूर्ववर्ती सरकार ने नौजवानों के जीवन नष्ट कर दिया और साथ ही साथ नौजवान प्रशिक्षित BTC TET पास बच्चे थे उनका भी जीवन खत्म कर दिया। महोदय, पूर्ववर्ती सरकार उत्तर प्रदेश ने शिक्षा मित्रों का समय समय पर समायोजन हेतु अपना पक्ष न्यायालय में रखा और 17 वर्षों तक इन लोगों से शिक्षक के रूप में सेवाएं ली। महोदय, आज लाखों शिक्षा मित्र के परिवार सड़क पर हैं, जिन्होंने अपनी पे स्लिप के आधार पर सरकारी बैंकों से कर्ज भी ले लिए हैं और महिला बहनों की नौकरी के आधार पर रिश्ते भी तय हो गए और उनमें भी अब टूटने की कवायद शुरू हो चुकी है। महोदय, सदन के माध्यम से अपना आग्रह करना चाहता हूं कि सन 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने जलीकट्टू जैसे एक समस्या का बैन का कर दिया था, जो 23 जनवरी 2017 को तमिलनाडु सरकार ने नया अध्यादेश लागू कर क्षेत्रवासियों का सम्मान बरकरार रखा। ऐसी स्थिति में सरकार से आग्रह करना चाहता हूं कि शिक्षा मित्रों के हितों का ध्यान रखते हुए एक नया अध्यादेश लाए और इसका समायोजन बरकरार बनाए रखे, जिससे इनका जीवन यापन हो सके। मेरी सदन के माध्यम से मांग है, महोदय, अध्यादेश में पूर्व से प्रशिक्षित TET BTC युवकों को भी प्राथमिकता से नियुक्ति का प्रावधान रखा जाए तथा दोनों का सम्मान बरकरार रख सके। बहुत बहुत धन्यवाद। धन्यवाद जी। श्री अशोक नेते। सभापति जी, मैं आपके माध्यम से सरकार का ध्यान महाराष्ट्र के मेरे संसदीय क्षेत्र गढ़चिर चिमूर, जो देश का सबसे पिछड़ा घना आदिवासी बहुल और नक्सल प्रभावित क्षेत्र है। सभापति महोदय, 15-20 दिन पूर्व भारी वर्षा के कारण मेरे क्षेत्र में कई किसानों के जो धान की फसल है उनका नुकसान हुआ है। खेतों में ज़्यादा बारिश से, ज़्यादा वर्षा से जो खेत में बांध है वो पूरे भर चुके हैं। अध्यक्ष महोदय, उसके वजह से किसानों का जो बांध है ज़्यादा बारिश से वो टूटकर वो बांध का पानी इधर उधर चले गया और यही नहीं तो ज़्यादा बारिश के वजह से जो बांध टूटा वो बांध की जो मट्टी है वो पूरे बहके वो
वहाँ पे जमा होने से किसानों का भारी मात्रा में नुकसान हुआ है महोदय। यही नहीं तो अभी 15-20 दिन से अभी बारिश कम है, जिन किसानों ने अपने खेती में जो बीज बोया है वो बीज का भी बड़े प्रमाण पे नुकसान हो गया है। सभापति महोदय यही नहीं तो मेरे जो निकटवर्ती जो विदर्भ के जो जिले हैं जैसा कि भंडारा गोंदिया चंद्रपुर एक मिनट उन जिलों में भारी मात्रा में वर्षा के कारण किसानों का नुकसान हुआ है। मेरे आपके माध्यम से मेरे अनुरोध है सरकार से, एक तो पहले किसान हर साल की तरह इस साल भी भारी वर्षा के कारण परेशान है, हवाल दिला है, नुकसान है। मेरे आपसे अनुरोध है आपके माध्यम से सरकार से कि जिन किसानों का नुकसान हुआ है उन किसानों का तुरंत यानी सर्वे करके सरकार ने उनके लिए निधि का प्रावधान करके जल्द से जल्द उनको मुआवजा दी जाए, ऐसा मैं विनती करता हूँ। धन्यवाद। थैंक यू सर, आई शैल बी ब्रीफ। सर, द रूलिंग पार्टी एट द सेंटर हैड अर्लियर एक्वायर्ड मेजोरिटी इन गोवा एंड मणिपुर थ्रू डूबियस मीन्स। द सेंट्रल गवर्नमेंट इज यूजिंग द पावर ऑफ द गवर्नमेंट एंड मनी पावर टू डिस्टेबिलाइज द अपोजिशन पार्टीज एंड अपोजिशन गवर्नमेंट्स। In Bihar, the deputy chief minister was raided by the CBI, which led to the chief minister's resignation and formation of a government with central ruling party as its partner. In Gujarat, 6 Congress MLAs resigned from the party on the eve of Rajya Sabha elections from the state. There are complaints of money power. Allegation. Sir, have I said anything unparliamentary? No, unparliamentary. Allegation. Sir? Allegation mat lagaiye. Sir? You can mention, don't. I have not named any party. Okay. I have not named any person. According to 352, 1 to 11, I have not violated a single rule. Please continue. Madam, sir, in Gujarat, 6 Congress MLAs resigned from the party on the eve of Rajya Sabha elections in the state. There are complaints of money power being used, and the election commission has asked the Gujarat chief secretary to probe in the matter. In UP, 2 SP and 1 BSP MLC resigned from the legislative council to pave the way for the chief minister's election. The misuse of power and money by the ruling party bodes badly for democracy and needs to be registered by all right-thinking, democratic people. But in West Bengal, they have been unsuccessful, and 6 members of the opposition, including... No, please conclude. Saugat Rai ji, please conclude now. ...have been elected. I've finished. Please yes. conclude. Sir, please conclude. I've concluded. Yeah. Sir, in West Bengal, they have been unsuccessful. 6 members of the opposition have been elected to Rajya Sabha from West Bengal. Thank you, sir. Sri George Baker. Sri George Baker. Thank you, sir. Thank you, Honorable Deputy Speaker, sir. Another Baker. Baithe, ho gaya now. I should like to draw, through you, I should like to draw the attention of the Government of India to the fate of Safai Karmacharis all over the country. In the period from 1st April to 10th to July 2017, 35 people have died while cleaning sewers and septic tanks. Despite the Supreme Court judgments, it is estimated that 1,470 people have died in sewer lines and septic tanks in the last few years, and that till today 1.65 lakh women are being used to clean dry latrines. On behalf of these Safai Karmacharis, I demand, along with them, that eliminate manual scavenging. This has been prohibited by Parliament. Ensure implementation of the 2013 Manual Scavenging Act and 2014 Supreme Court judgments,
and also to adopt safe and modern technological methods to prevent loss of life and to uplift the dignity of the Dalits. Thank you. Thank you. That today's 20, whatever the I was to call, it is over now. Now we are taking the yesterday's list selected by the Honorable Speaker. Please cooperate and complete within the time. Within 1 minute you have to complete. Yeah. Srimati Kiran Kher. Thank you, sir, for giving me this opportunity. Stalking in India is still considered a problem rather than a serious crime. We focus on the supposedly bigger problems of crime while stalkers roam around with impunity, no shame in their creed. Delhi, Telangana, Himachal Pradesh and Andhra Pradesh see numerous cases of stalking crimes. Through 2014, there were 4,700 complaints of stalking in Delhi. Two such recent instances in Delhi ended in murder, sir. The same man had stalked them for years and then stabbed them to death because they turned down his marriage proposal. Couldn't this stalker have been penalized before he became a murderer? Do we only notice when the offense becomes fatal? Female students stalked outside colleges. Working women stalked after work. We need to see stalking as a precedent to assault. It needs to be regarded as violence against women. Trivializing incidents of invasive stalking will actually make them more serious with time. It will be wiser and cognizant of us to realize the gravity of the rise in this crime and become units of assistance to every victim who is prey to this violence. A senior prosecutor of the city police pointed out that stalking cases are complex and don't often end in conviction, resulting in the accused coming out and posing a bigger threat. Moreover, women are afraid and reluctant to register complaints about stalking. What good are laws, sir, if the ability to act on them is forever absent? Thank you, sir. Thank you. Dr. Kirit Somaya. मैं आपके द्वारा जो शेल कंपनी घोटाला जो बिहार में शुरू हुआ और अभी बंगाल का नया शेल कंपनी घोटाला बाहर आया है, बिहार में बेटा इन्वॉल्व था तो बंगाल में भतीजा का नाम सामने आ रहा है। अध्यक्ष महोदय, सबसे आश्चर्य की बात ऐसी है कि जो नॉन ट्रांसपेरेंट मनी किकबैक जिस कंपनी में दिया गया लिप्स एंड बर्ड, वह कंपनी का जो रजिस्टर्ड ऑफिस है, अध्यक्ष महोदय, वो रजिस्टर्ड ऑफिस है हरीश चटर्जी रोड कलकत्ता, 30B हरीश चटर्जी रोड कलकत्ता। ये कंपनी नॉन ट्रांसपेरेंट एक्टिविटीज में इन्वॉल्व है। राजकिशोर मोदी जो मोस्ट नोटोरियस टेंटेड रियल्टर है, उसने इस कंपनी में 1.5 करोड़ ट्रांसफर किया। जो राजकिशोर मोदी की कंपनी में जो डायरेक्टर है अशोक तुलसियान, वह ये लिप्स एंड बर्ड्स का ऑडिटर है और यह हरीश चटर्जी रोड कलकत्ता यानी चीफ मिनिस्टर का खुद का रेसिडेंशियल एड्रेस, यानी चीफ मिनिस्टर के घर से इस प्रकार से घोटाले बाद शेल कंपनी का रजिस्ट्रेशन होता है, भ्रष्टाचार के पैसे ट्रांसफर होते हैं। जो बदमाश बिल्डर है वो चीफ मिनिस्टर को इस प्रकार से, उनके संबंधित भतीजे को, फिर वो कहां का मेंबर है वो उनको पता, उनको इस प्रकार से पैसे देते। इस कंपनी के मेरे पास पूरी लिस्ट है अध्यक्ष महोदय, सभापति महोदय, 3 दर्जन कंपनियां अनेक ट्रांसपेरेंट नॉन ट्रांसपेरेंट ट्रांजेक्शन बाहर आए। अभी मेरे जो मेंबर्स अभी चले गए, सौगत राय जो बोल रहे थे, 6 बंगाल के नेता जेल में गए, ये 7वां है जो इस प्रकार से नॉन ट्रांसपेरेंट कंपनी के द्वारा चीफ मिनिस्टर के घर का दुरुपयोग होता है। इसकी जांच होनी चाहिए, इस संबंध में कार्रवाई होनी चाहिए। थैंक यू। श्री पीके कुनैले कुट्टी। Through you, I want to bring to the notice of this house the problem and the minister the problem of Calicut Airport. Anything objectionable, it will be. I will examine it again. Very. Now, please continue. Please continue. Very important, the airport of Kerala.
Calicut International Airport. It used to be a very perfect airport from where all the airlines to different places used to fly. But after the recarpeting of the airport, now it is not being used wide-bodied aircraft. So I request the government to consider the neo aircraft, new type of aircraft, so that the Spaceship can fly to Jeddah and Ninong Ering. या प्लीज सभापति महोदय, मैं आभारी हूं कि आपने शून्यकाल में मुझे बोलने का एक मौका दिया है। शहरी विकास मंत्रालय से हम आभारी हैं कि पासीघाट जो हमारा क्षेत्र में है उसको एक स्मार्ट सिटी का एक दर्जा उसको घोषित किया गया है। लेकिन मेरा जो वक्तव्य है, वन मिनट, no names, if at all he has referred to any name, it will not go into record. Please continue. धन्यवाद सभापति महोदय। तो ये जो हमारे स्मार्ट सिटी है पासीघाट, उसमें जो चिकित्सा और स्वास्थ्य का एक समस्या है, तो वहाँ एक अच्छा अस्पताल का बहुत ही आवश्यकता है। तो जैसे हमारा तकसिंग, लिमिकिंग, गेलिंग, किबितो, हाइलियो, चगलहम, ये बहुत दूर दराज एरिया है जहाँ से 7 दिन तक उनको लोगों को पैदल आना पड़ता है, और उनको अगर गुवाहाटी में ले जाना या दिल्ली, चेन्नई, बेंगलोर में ले जाना, बहुत उसमें कठिनाई होती है। तो एम्स टाइप ऑफ हॉस्पिटल जो पासीघाट में, उसमें उसको घोषित करना है। मैंने नड्डा साहब का प्रस्ताव रखा है। श्री ओम बिरला, मैं आपसे आग्रह करना चाहता हूं कि किसान बड़ी मुश्किल से, बड़ी मेहनत से फसल का निर्माण करता है, और जिस मेहनत से फसल उगाता है और फसल को पैदा करता है, लेकिन माननीय सभापति महोदय, फसल जब पैदा हो जाती है तो जंगली जानवरों के कारण उस किसान की खड़ी फसल जो उसकी मेहनत से तैयार की जाती है, जंगली जानवर के कारण वह सारी फसल खराब हो जाती है। माननीय सभापति महोदय, भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद और कई सर्वे एजेंसियों ने माना है कि जंगली जानवरों के कारण 30% से ज्यादा किसान की फसल खराब हो जाती है। माननीय सभापति महोदय, मेरा आग्रह है कि जिस तरीके से रात भर जाग कर किसान फसल की सुरक्षा करने का काम करता है, उस फसल को बचाने के लिए उसको प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में कवर करना चाहिए, और केंद्र और राज्य सरकार दोनों सरकार मिलाकर एक व्यापक कार्य कटारिया। मैं आपके माध्यम से आदरणीय प्रधानमंत्री जी से ये निवेदन करना चाहता हूं कि मेरे लोकसभा क्षेत्र अम्बाला को इंडस्ट्रियल हब बनाया जाए। महोदय, आज दिल्ली में इतनी भीड़ भाड़ हो गई है कि 2022 तक ना तो दिल्ली हवाई अड्डे पर, ना रेलवे स्टेशन पर और ना बस अड्डे पर पांव रखने की जगह होगी। ऐसी स्थिति में मेरा लोकसभा क्षेत्र का जो अम्बाला केंद्र है, मैं उसकी ओर ध्यान दिलाते हुए ये कहना चाहूँगा कि 2050 तक 2.5 करोड़ जनता का समावेश अम्बाला के इस केंद्र में किया जा सकता है। अम्बाला क्योंकि कुरुक्षेत्र से अम्बाला, चंडीगढ़ से अम्बाड़ा, नारायणगढ़ से अम्बाड़ा, कौशलेंद्र कुमार सर, यमुनानगर से अम्बाड़ा, कुरुक्षेत्र से अम्बाड़ा, एक ये इंडस्ट्री। मैं अपने संसदीय क्षेत्र बिहार के नालंदा राष्ट्रीय राजमार्ग की समस्या को उठाना चाहता हूँ। सभापति महोदय, राष्ट्रीय राजमार्ग बिहार शरीफ से बरबीघा होते हुए सरमेरा तक गड्ढे में तब्दील हो गया है और सिंगल लेन की सड़क है। मैं माननीय
मंत्री जी से निवेदन करना चाहता हूं कि जो टूटे हुए सड़कें हैं उसको शीघ्र बनवाया जाए। और दो दिन पहले की घटना है कि जो पुल है जिराय नदी में, बहुत बहुत धन्यवाद। मुंबई शहर में मेरे मतदार संघ में CPDWD की जमीन है, सेंट्रल गवर्नमेंट की जमीन, जिस जमीन पर मालोनी जैसे परिसर में जहां पर मुस्लिम बहुल समाज के लोग रहते हैं, वहां पर से CPDWD के जमीन पर से रास्ता निकालने के लिए जगह देने जा रही है। वहां पर प्लेग्राउंड और गार्डन के रिजर्वेशन है, ये भी बनाने के लिए दिया नहीं जा रहा है। आज़ादी के 70 साल तक पूर्व के सरकार ने कायदा नहीं बनाया, इसलिए सारे परेशानियों को लोगों को झेलना पड़ता है। मुझे बहुत खुशी के साथ में बताना चाहता हूँ, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस जी ने मार्च 2017 में ये कायदा बना दिया है। मैं केंद्र सरकार से निवेदन करता हूँ, अब केंद्र सरकार को TDR बेनिफिट मिलेगा, ये जमीन तुरंत वो दे देते हैं तो बहुत सारे रास्ते बनेंगे, गार्डन और प्लेग्राउंड भी निर्माण होगा। नरेंद्र भाई कचेरिया अध्यक्ष जी, सुरक्षा के दृष्टिगत रखते हुए मैं गुजरात राज्य सरकार के समुद्री तट की सुरक्षा को सशक्त और सुदृढ़ करने के लिए भारत सरकार से मांग की है कि गुजरात के मरीन पुलिस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की स्थापना की जाए, जिससे गुजरात के समुद्री तट पर सुरक्षा का विस्तार किया जा सके। इस संदर्भ में गुजरात सरकार ने अतिरिक्त सचिव कानून एवं व्यवस्था गृह विभाग ने भारत सरकार के गृह मंत्रालय ने दिनांक 16/6/2016 को मुलाकात कर अपनी मांग के बारे में अवगत कराया है और निवेदन किया है कि गुजरात के समुद्री तट पर मरीन पुलिस ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट की स्थापना की जाए। इसी क्रम में गृह विभाग भारत सरकार के अधिकारियों द्वारा दिनांक 14/10/2016 को इस संबंध में गुजरात सरकार के साइट के इंस्पेक्शन किया है और गृह विभाग के इस टीम के साइट ज्वाइंट सेक्रेटरी के और सहयोगी अधिकारियों के संस्था के जुड़े हुए अधिकारियों के जरिए उन्होंने अपने साथ रिपोर्ट मंत्रालय के दिनांक 17/1/2016 को सौंपी है। IIT के चेन्नई इंडियन के और द्वारा गृह विभाग के द्वारा के हुए इस संदर्भ के माध्यम के सरकार के निवेदन करता हूँ कि गुजरात सरकार की समुद्री सीमा को शूट करने के गुजरात सरकार के मरीन पुलिस की स्थापना कर रही है। धन्यवाद श्री रमेश बिजूरी। धन्यवाद अध्यक्ष जी, आपने दिल्ली के नौजवान 12वीं क्लास पास होने वाले बच्चों के सेंसिटिव इशू पर मुझे बोलने का मौका दिया। आदरणीय अध्यक्ष जी, दिल्ली यूनिवर्सिटी में जो कट ऑफ लिस्ट जाती है वो अबाउ 90% से ज्यादा होती है। दिल्ली के 1.5 से 2.25 करोड़ की आबादी में जो बच्चे पढ़ते हैं उनको दिल्ली विश्वविद्यालय के कॉलेजों में दाखिल नहीं हो पाते हैं। यूनिवर्सिटी में हर छात्र का सपना होता है होना, हर छात्र अपने उज्जवल भविष्य के लिए यहाँ दाखिला लेना चाहता है। अच्छे परीक्षा परिणाम के बाद भी इच्छा अनुसार कॉलेज या विषय में दाखिला ना मिलने का दर्द दिल्ली में अव्वल छात्रों के चेहरे पर झलकता है और इनसे कम अंक लाने वाले छात्रों की व्यथा को आसानी से समझा जा सकता है। इसी हाईटेक कट ऑफ के चलते छात्रों को ऐसे विषय और कॉलेज में दाखिला लेना पड़ता है जहाँ ना तो विषय उनकी पसंद का होता है ना ही कॉलेज, उन्हें साल भर दूसरे क्षेत्रों में भी ऑप्शन ट्राई करते रहना पड़ता है। प्राइवेट कॉलेजों की महंगी फीस के कारण माता पिता की मजबूरी होती है जहाँ ना तो पढ़ाई अच्छी होती है ना ही जॉब की गारंटी होती है। दिल्ली छात्रों के DU में दाखिला मिल पाए इसके लिए इंटरमीडिएट में 70-80% तक नंबर लाने वाले छात्रों को किसी भी अच्छे कॉलेज में दाखिला नहीं मिलता है। आदरणीय अध्यक्ष जी, मेरा आपके माध्यम से निवेदन है, दिल्ली विश्वविद्यालय के एक कॉलेज के रूप में NCR के अंदर गुड़गांव, फरीदाबाद, सोनीपत, नोएडा में ऐसे कॉलेज खोलने का दिल्ली यूनिवर्सिटी प्रयास करे और दिल्ली के रहने वाले डोमोसाइल छात्रों के लिए एक हर स्टेट की यूनिवर्सिटी होती है, वहां के यूनिवर्सिटियों के लिए प्रायोरिटी होती है तो दिल्ली के छात्रों के पढ़ने के लिए भी उनकी एक चेयरमैन साहब। सर आप जानते हैं पंजाब बॉर्डर स्टेट है और बहुत सेंसिटिव स्टेट है, पंजाब को दोबारा कैसे उसे वहां दोबारा डिस्टेबलाइज किया जाए, ये कोशिश बहुत एजेंसियों के द्वारा की जा रही है और बहुत कई हमारे मुल्क हैं जैसे पाकिस्तान है वहां से की जा रही है। सर ये लगातार चाहे गुरु ग्रंथ साहब जी के साथ बेअदबी का मामला हो, वो आज के CBI के पास हो, चाहे माता चंद कौर जी नामदारी थे उनका के CBI के पास हो, चाहे RSS के ब्रिगेडियर जगदीश गगनेजा जी को मारा है वो के CBI के पास है। चेयरमैन साहब आज दोबारा फिर 15 जुलाई को पास्टर सुल्तान मसीह को लुधियाना में मारा गया, इसके पीछे कारण क्या है? जो टेररिस्ट ग्रुप हैं वो कनाडा से जर्मनी से फंडिंग कर रहे हैं, जो गैंगस्टर हमारे पंजाब में हैं
उनको पैसा देके ये शूट आउट करवा रहे हैं और सेंसिटिव इशू को दोबारा भड़काने की कोशिश कर रहे हैं, अभी दोबारा पंजाब में आग लगे। मेरी मांग है सर, मेरी मांग है होम मिनिस्ट्री से और एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्ट्री से, क्योंकि ये इंटरनेशनल मामला है, मिनिस्ट्री एक्सटर्नल अफेयर और होम मिनिस्ट्री इंटरफियर करें, और जो बाहर कनेडा से ये रेफरेंडम 20, सर एक मिनट, रेफरेंडम 2020 की बात हो रही है, भी हम रेफरेंडम कराएंगे खालिस्तान की, मेहता बाहर से उन लोगों को यहाँ लाना चाहिए, नहीं तो वो पंजाब को और देश को बर्बाद करेंगे, उन लोगों को जो साजिश कर रहे हैं बाहर से यहाँ, जैसे मेहताब जी इवैल्यूएशन प्रोसेस इन सीबीएसई is not foolproof and transparent. In Eastern India alone, more than 3,000 students and their parents have turned the class 12 results of CBSE as erroneous in 2017. Odisha High Court was approached seeking re-evaluation. The aggrieved students were from different parts of Odisha, West Bengal and Jharkhand. Chhattisgarh. They camped in Bhubaneswar weeks for weeks with the hope of getting additional marks through re-evaluation. However, they have been asked by CBSE to sign an undertaking that they would not disclose the re-evaluated marks to any person or agency, or even cannot challenge it in any court of law. The CBSE has thus violated the rights of such students also. I therefore urge upon the government to take necessary steps immediately to make the evaluation system of CBSE infallible and to protect the interest of such children. Thank you. Srimati Rakshakhand. सर मुझे जीरो और में बोलने का मौका दिया। हमारे देश के प्रधानमंत्री ने किसानों के हेतु और किसानों के हित और विकास हेतु कई योजना बनाई है, जिसमें सबसे प्रभावशाली योजना प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है, और पिछले साल काफ़ी किसानों ने इसमें सहभागी हुए, काफ़ी किसानों को इसका फ़ायदा भी हुआ। लेकिन इस साल हमारे महाराष्ट्र में ये योजना आधार कार्ड से लिंक करने के कारण और बैंक में कर्मचारी कम होने के कारण काफ़ी लोग इससे वंचित है, और जो टाइम दिया गया था वो भी कम हुआ। तो मैं आपसे, आपके माध्यम से सरकार से निवेदन करती हूँ कि बैंक में कर्मचारी बढ़ाए जाए, और ये डेट को जो कल 31 जुलाई आखिरी डेट थी और उसे एक्सटेंड करके और एक महीना दिया जाए, तो काफ़ी किसान इसका फ़ायदा ले सकते हैं। धन्यवाद। गणेश सिंह जी। सभापति महोदय, मैं आपके माध्यम से भारत सरकार का ध्यान एक बहुत महत्वपूर्ण मामले की ओर दिलाना चाहता हूं। देश भर में बहुत अच्छे खिलाड़ी हैं, और वो खिलाड़ी जो राज्य स्तर पर, अंतर्राज्यीय स्तर पर, फिर देश के बाहर जो खेलते हैं, लेकिन पहले स्पोर्ट कोटे में उनको नौकरी मिला करती थी। धीरे धीरे वो सब कुछ बंद हो गया, प्राइवेट सेक्टर में बहुत सारी गुंजाइश आज भी बची हुई है। मैं आपके माध्यम से सरकार से मांग करता हूं कि निजी सेक्टर में जो कारखाने हैं वहां स्पोर्ट्स कोटे पे अच्छे खिलाड़ियों को नौकरी दी जाए। मैं अपने क्षेत्र में सांसद ट्रॉफी कराता हूं, मेरे उस सांसद ट्रॉफी से विभिन्न खेलों के बहुत अच्छे अच्छे खिलाड़ी राज्य और देश स्तर पर खेल चुके हैं। आज वो बेकार है, वो निराशा के कगार पर पहुंच चुके हैं, इसलिए उनको फिर से स्पोर्ट कोटे में सर्विस दी जाए। सभापति जी, मैं आपके माध्यम से एक बहुत महत्वपूर्ण विषय उठाना चाहता हूँ। अलग अलग प्रदेशों की सरकारों को वहाँ के हाई कोर्ट्स ने डायरेक्शन दी है कि किसानों की जो पैदावार है MSP के खरीद पे की जाए। मुझे दुख है इस बात का कि पंजाब में मक्की और सूरजमुखी को खरीदने के लिए आज वहाँ पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट ने जो डायरेक्शन दी है वहाँ की सरकार को, वो बहुत महत्वपूर्ण टिप्पणी की है। वहाँ के हाई कोर्ट ने कहा है कि जो सरकार 10 करोड़ रुपए का प्रबंध किसानों की पैदावार को खरीदने के लिए तय किए मूल्य पे तैयार नहीं है, तो वो सरकार कहने की हकदार नहीं है। माननीय सभापति जी, पंजाब का किसान खुदकशियां कर रहा है। पिछले 4 महीने में कम से कम 200 किसानों ने खुदकशी कर ली। वहाँ धोखा हुआ, विश्वासघात हुआ, कर्जा माफी के नाम पे। सर बहुत बहुत धन्यवाद सर। बिहार में अब दोनों जगह सर सरकार है, भाजपा दोनों हमारे नेता हैं नरेंद्र मोदी जी। बिहार विशेष राज्य के दर्जा के लिए इन्होंने कहा था। मैं मांग करूं, मैं
उम्मीद करता हूं कि अब बिहार को विशेष राज्य का दर्जा, साथ साथ जो एम्स दो दो एम्स देने की बात थी, जमीन नहीं था, तो आज एम्स भी कोसी या सीमांचल में जहां भी एम्स भी अब हमें हो जाएगा बिहार के। और जो बिहार में जो राजगीर है, बिहार में जो क्या कहते हैं बोध गया है, जो बोध गया को डेवलपमेंट करने की बात है, बिहार के जो विकास का, बिहार में जो इंफ्रास्ट्रक्चर था, अब मुझे लगता है कि दोनों जगह सरकार हमारी है, यदि बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिया जाता है तो बिहार डेवलप करेगा। और बिहार जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार चाहते हैं कि बिहार का विकास हो, मैं उम्मीद करता हूं कि आप बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देकर बिहार को आगे बढ़ाने की कृपा की जाए। साथ साथ मेरा सिर्फ एक आग्रह है कि बिहार को कोसी और सीमांचल को विशेष पैकेज दिया जाए ताकि हम उस पर आगे बढ़ सके। बहुत बहुत धन्यवाद। I raise here to urge the government for taking necessary action to speedy